गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। कैसे आप सब लोग? होप कि सब लोग ठीक होंगे। तो अभी 4 दिन छुट्टी है, एक दिन तो उसमें का चला गया, 3 दिन अभी कंटिन्यू छुट्टी है। तो कहीं जाने का प्लान बनाया है, बहुत ही अच्छी जगह जा रहे हैं। कंटिन्यू 3 दिन वीडियो आने वाले हैं। सो जो भी चाहिए था 3 दिन के हिसाब से वो सब ले लिया है। रेन कोट्स, बैग्स और कपड़े, जो भी अपने गर्म कपड़े। तो ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ पे बहुत ठंड है। ठंड मतलब बहुत ठंड, वो बर्फ़ वाली ठंड नहीं, लेकिन काफ़ी ठंड है वहाँ पे। तो गाड़ी वाड़ी सब रेडी है, हेलमेट वेलमेट सब रेडी है, सेफ्टी फर्स्ट भाई। निकलते हैं, सब रेडी है। तो अभी जो भी होगा रास्ते में आपको दिखाते जाएंगे, क्योंकि रास्ते में ऐसे बहुत सी प्लेसेस है जो हम लोग विज़िट करने वाले हैं और बहुत ही खूबसूरत जगह है। तो वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। 3 दिन वीडियो आने वाली है, वो भी अलग अलग दिन के हिसाब से। तो इन्जॉय कीजिएगा। एपिसोड के हिसाब से डालने वाला हूँ, आज का पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है। तो देन निकलते हैं, करें शुरू। तो बोलो हर हर महादेव, बोलो श्री अम्बे मात की जय। Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. बहुत भीड़ है, बाप रे। वो वहाँ से पानी आ रहा है, वहाँ से शायद कोई नदी है बड़ी, जो हम लोगों को रास्ते में ही दिखी थी। वहाँ से देखने का ना व्यू कुछ अलग ही होने वाला है भाई साहब। तो गाइस
एक्चुअली ना मेरे फ़ोन में अभी पानी चला गया है थोड़ा सा, तो वो दिक्कत हो रहा है चालू करने में, तो थोड़ा एडजस्ट कर लेना। ये देखिए यहाँ से नीचे गहराई बहुत होगी इसकी। बाप रे, गजब चीज़ है। वाह बाप रे, ये तो वोल्केनो टाइप लग रहा है। सीरियसली गजब है यार, क्या पानी गिर रहा है। भाई मैं सिर्फ कैमरे में देख पा रहा हूँ, सिर्फ कैमरे में, क्योंकि वहाँ पे देखने की हिम्मत ही नहीं हो रही भाई। तो गाइस, ये जो अभी हमने वाटरफॉल देखा बहुत ही खूबसूरत था, लाजवाब। भाई इसके पहले मैंने ना ज़्यादा वाटरफॉल देखे नहीं है, ये पहला होगा जो मैंने मतलब देखा होगा इतना, वो भी बढ़िया। तो अभी हम लोग निकले वाटरफॉल के लिए, जो कि अम्ब्रेला वाटरफॉल है। ये इतना खूबसूरत है तो वो कितना खूबसूरत होगा क्या नहीं सकते। तो अभी उसके लिए निकल रहे हैं हम लोग अभी। तो चलो भाई निकलते हैं। यहाँ से भी अच्छा व्यू दिखता होगा, वो वहाँ पे वाटरफॉल ही वाटरफॉल है, कमी नहीं है भाई यहाँ पे वाटरफॉल की। बारिश मानसून का सीज़न में ना हरियाली और वाटरफॉल, ये दो चीज़ें देखने लायक रहती है। पूरी पब्लिक यहाँ पे एंजॉय करते हुए, भुट्टा, चाय, मूंगफली, बहुत सी चीज़ें यहाँ पे खाने के लिए कुछ कमी नहीं है। तो चलते हैं अभी अंदर से कुछ साफ दिखाई दे तो बेटर है। मज़ा आ रहा है, एंजॉय कर रहे हैं। तो अभी अम्ब्रेला वाटरफॉल तो हो गया, अभी चलते ही सीधा नासिक पहुंचने में अभी बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि नासिक यहाँ से तकरीबन 80 to 85 किलोमीटर की डिस्टेंस है। टाइम तो लगने वाला है। अभी फ़िलहाल बजे है 1:36 हुए, 36 मिनट। सो निकलते हैं अभी, कुछ खाते हैं और फिर निकलते हैं। तो गाइस, मैं अभी निकल रहा था नासिक के लिए, तो ये रास्ते में ना काफ़ी भीड़ लगी यहाँ पे। मैंने रुका तो यहाँ पे कुछ पब्लिक अंदर जा रही है, तो अभी देखा वहाँ पे एक बोर्ड लगा हुआ था। ये जो आप देख रहे हो ना, ये कलशुबाई शिखर है, तो यहाँ पे पब्लिक जा रही है चढ़ने के लिए, मतलब ट्रैकिंग करने के लिए। क्या खूबसूरत लग रहा है। तो गाइस, रास्ते में जाते जाते ना ये और एक नज़ारा हमको देखने को मिला है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये। और जितना कैप्चर करो ना उतना कम है, हर कोई ना कोई नई चीज़ दिखाई दे रही है। तो ये काफ़ी खूबसूरत लगा और काफ़ी सुंदर है, इसीलिए मैं रुक के इसको अभी कैप्चर कर रहा हूँ। तो गाइस, हम लोग
यहाँ पे पहुँच चुके हैं इगतपुरी में ना। एक वाटरफॉल है, यहाँ पे आ गए हम लोग। एक्चुअली हमारा प्लान था नासिक जाने का, तो नासिक कैंसिल कर दिया हम लोगों ने, क्योंकि हम लोगों को ना इगतपुरी भी एक्सप्लोर करना था। यहाँ पे भी 2-3 वाटरफॉल्स थे, यहाँ पे भी देखने लायक 2-4 चीज़ें थी, तो इसीलिए हम लोगों ने नासिक का प्लान कैंसिल करके इगतपुरी आ गए। तो अभी देखते हैं यहाँ पे जो कुछ क्या क्या देखने को मिलता है। फिलहाल तो बारिश रुक गई है, लेकिन बारिश का कुछ बोल नहीं सकते, बारिश कभी भी आ सकती है। तो गाइस काफ़ी फ़ोटो खींच ली हम लोगों ने, और मज़ा आ रहा है बहुत। लेकिन अभी निकलने वाले हैं यहाँ से। इगतपुरी तकरीबन कुछ 20-21 किलोमीटर होगा, तो पहुँचते जल्दी। बहुत टाइम स्पेंड कर लिए यहाँ पे, बहुत से फ़ोटो भी निकाल लिए।